रणविजय बाबू पहले मतलब कि व्यक्ति है, उनकी टीम है जो यहाँ पे आई है। यहाँ पे लगभग 800 घर है। अभी तक समाज के शासन की तरफ से, प्रशासन की तरफ से कोई भी व्यवस्था नहीं की गई है, न खाने का, न पीने का, न बॉल, न बत्ती, न तिरपाल। तो जो भी है वो यहाँ की समिति कर रही है। और अभी रणविजय बाबू से बात हुआ है, वो विशेष व्यवस्था के लिए यहाँ के डीएम से और वीडियो सीओ को अभी जस्ट उन्होंने तलब किया है कि जल्द से जल्द सारा चीज़ का मुहैया कराया जाए।